नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि सर्दी के अंदर बकरियों का दूध कम क्यों हो जाता है। आप जो डाइट दे रहे हो वो गलत डाइट है। आप जो गर्मी के अंदर जो बकरियों को खिला रहे थे वही सर्दी के अंदर खिला रहे हो, इसी कारण आपकी बकरियों का दूध कम हो जाता है। तो सर्दी में जो आप हरा चारा खिला रहे थे गर्मी के अंदर, वो हरा चारा सर्दी के अंदर मत खिलाओ, सूखा चारा बकरियों को खिलाओ और गुड़ पानी के अंदर गुड़ मिला के, और साथ में आप जो डाइट देते हो जैसे चने हो गए, मक्के हो गए, बाजरा हो गया, वो उसकी डाइट डबल कर दो। और शाम के समय में पानी वगैरह चराई वगैरह पूरी करके, ठीक है, उसके बाद में हर बकरी को 15-15 ml सरसों का तेल ज़रूर पिलाओ। आपकी बकरियों का दूध वापस से सही हो जाएगा। धन्यवाद।